मिनका तन दीनो तने तू भोदू भजरे पीव। बैठो क्यों सगराम कहे तू दे दे ऊंडी नीव। दे दे ऊंडी नीव हिया फूटो डागेला। कर आगे ने ठोड़ यठे कुणरे बन देला। लक 84 जून में थारो रुलियो फिर सी जीव। मिनका तन दीनो तने तू भोदू भजरे पीव। संत कहे सगराम भजनरी करड़ी घाटी। आडायु बापाप हाथ में लांबी लाठी। लांबी लाठी हाथ में आगे बढ़न देना। जे आगे धरे पावडो देगा बढ़ रे माय। दे गुती रे माय कमाई की नी माठी। अरे संत कहे सगराम भजनरी करड़ी घाटी। रामलाल जी महाराज सीधो लिखे रे मारा भाई, अगर मानव तन मिला है तो भगवान का भजन कर। एक गाफल में कहीं सूतो ये। अरे ओड भरमीरो भात लियो। ओड भरमीरो भात लियो। चेत का फल कहीं सूतो रे। ओड भरमीरो भात लियो। मालिक रा गुण गाता गाता एड़ो कहीं आयो थाक लियो। लिखा अरे स्वार्थ काज दसू दिन भटके। ये स्वार्थ काज दसू दिस भटके। उठ पर बातें बेरी जावे वो झटके। और पुनरी बेड़ा थारे पैसों तो अटके। आई पातड़ी कालजा में खटके। वो रसी अमरत ने छोड़ दियो बंदा। रसी अमरत छोड़ दियो तू जेर हड़ा हड़। जेर हड़ा हड़ चाख लियो। ओड भरमीरो भात लियो। चेत का फल कहीं सूतो ये। ओड भरमीरो भात लियो। सतरी संगत में कब न बैठे। सतरी संगत में कब न बैठे। भाई मूर्ख राखे मन माई टेटे। थारे ज्यू ज्यू पाप पुरब लाचे थे।
जन्म दे जरणी थारी लाजी, तू तो हार गयो जी तोड़ी बाजी। ये सांझ पड़िया घर सोय रयो, तू सांझ पड़िया घर सोय रयो, बंदा सोयन फाड़ियो थारो, ये सोयन फाड़ियो बाकलियो, ओड भन मिलो बाकलियो, चेत का फल कहीं सूतो रे, ओड भन मिलो। हाथ जोड़ने बोलिए जय रमन आत्मा की, श्री गंगे हरिद्वार की, पुष्कर जी महाराज की, बोलिए आसोत्रा ब्रह्म धाम की, बोलिए ब्रह्म ऋषि दाता केतेश्वर भगवान की।